are you? This is Sony from Sony's Corner. Welcome to my channel. सर्दी खांसी जुकाम के लिए हम ये काढ़ा आज सीखने वाले हैं। बहुत ही अच्छा और बहुत ही मैजिकल काढ़ा है। 1 से 2 बार पीने से ही आपकी सर्दी जुकाम और खांसी में बहुत राहत मिलेगी। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं वीडियो। काढ़े में हम जो सामान यूज करने वाले हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। 1 टीस्पून हमने सौंठ पाउडर लेना है, अदरक का पाउडर भी इसको बोलते हैं। 1/2 टीस्पून अजवाइन लेनी है। इसके साथ साथ हमने 1/4 टीस्पून काला नमक लिया है। 1/4 टीस्पून हमने हल्दी लेनी है। 2 हरी इलायची है जिसका पाउडर बना दिया है हमने, और 6 से 7 काली मिर्ची है और उसको भी हमने दरदरा पीस लिया है। इसके साथ साथ हमें 2 तेज पत्ता चाहिए होगा, तुलसी के 4-5 लीव्स चाहिए होंगे। ये सब चीजें आपको ग्रोसरी स्टोर पर आसानी से मिल जाएंगी। और इसके साथ साथ हमने 2 बड़े चम्मच गुड़ के लेने हैं। तो चलिए अभी हम शुरू करते हैं काढ़ा बनाना। तो यहाँ हमने कढ़ाई को रख दिया है। ये देखिए बिल्कुल स्लो आंच पर हमने रखा है कढ़ाई को, और इसके अंदर हम 1 गिलास पानी डालेंगे। गैस को एकदम स्लो पे ही रखना है। और इसके अंदर सबसे पहले हम लौंग डालेंगे। ये 4 लौंग है, ये हमने डाल दिए। और ये लौंग जो है वो हमारी कफ को पिघलाता है। ये 2 से 3 स्टिक्स हमें दालचीनी की डालनी है। और ये दालचीनी जो है ये हमारे कोल्ड कफ में जो सिरदर्द होता है, सिरदर्द को ठीक करती है। और साथ में हम तेज पत्ता को डालेंगे। इसको थोड़ा क्रश करके इसमें डालना है, और ये कोल्ड के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ में हम मुलट्ठी का 1 पीस डालेंगे। इसको लिक्वरेंस भी बोलते हैं। और अगर आपको ये नहीं मिलती तो इसको आप स्किप भी कर सकते हो। साथ साथ हम 3 से 4 पत्ते तुलसी के डालेंगे। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं इसके अंदर। आधा चम्मच हम अजवाइन डालेंगे। ये हमारे कफ को पिघलाता है। अंदर हमारी छाती में जो जमी होती है कफ, उसको निकालने में काम करेगा। और ये जिंजर पाउडर है, इसको सौंठ पाउडर भी बोलते हैं। 1 टीस्पून हमने सौंठ पाउडर इसके अंदर डालना है। ये भी हमारे सिर दर्द को ठीक करेगा और कफ में हमें रिलीफ देगा। अभी हम इसमें छोटी इलायची का पाउडर डालेंगे। ये कोल्ड कफ से हमें जो थोड़ा फीवर हो जाता है उसको ये ठीक करती है। साथ में हम काली मिर्च डालेंगे, ब्लैक पेपर। इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं। इसके साथ साथ हम हल्दी डालेंगे। 1/4 टीस्पून हमने हल्दी का लिया है। और इसमें भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं। और इसके साथ साथ हम 1/4 टीस्पून काला नमक ऐड करेंगे। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और इसके साथ हम लास्ट में गुड़ ऐड करेंगे। ये 2 टेबलस्पून हमने गुड़ का लिया है, और ये बिल्कुल प्रॉपर है 1 गिलास में। तो आप 2 टेबलस्पून ही गुड़ डालिए। और इसमें चीनी नहीं ऐड करनी, क्योंकि चीनी की तासीर ठंडी होती है। इसमें हमें गुड़ ही ऐड करना है। ये सब चीजें ऐड करने के बाद इसको हमें थोड़ा थोड़ा हिलाते रहना है। जब तक पानी आधा नहीं रह जाता तब तक हमें सभी इंग्रेडिएंट्स को इसी तरीके से पकाना है। और जब आधा रह जाएगा तब हम छानकर इसको स्टोर करेंगे। जब हम इसको धीरे धीरे पकाएंगे तो जितनी भी हमने इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाले हैं उन सब की प्रॉपर्टीज पानी में आ जाएंगी और हमारा बहुत ही बढ़िया काढ़ा बनकर तैयार होगा।
बहुत ही मैजिकल है ये काढ़ा, बहुत ही अच्छा है। आप 1 से 2 बार इसको पियोगे तो आपकी सर्दी जुकाम एकदम से गायब हो जाएगा। आप इसे जरूर ट्राई कीजिए। सर्दी जुकाम इस चेंज ऑफ सीजन में बहुत आम बात है और घर के बनाए हुए काढ़े जो है हमेशा अच्छे रहते हैं और इस काढ़े को छोटे बड़े कोई भी एज के व्यक्ति ले सकते हैं। तो इस तरीके से हमने सभी चीजें पानी में ऐड कर दी हैं और अभी ये धीरे धीरे पकेगा। जैसे जैसे इसको हीट मिलेगी और इसको हमें आधा होने तक पकाना है। जब तक हमारा पानी आधा नहीं रह जाता तब तक हमें इसे पकाना है और धीरे धीरे पकने से जितनी भी चीजें हमने इसके अंदर डाली हैं उनकी सारी प्रॉपर्टीज पानी में चली जाएंगी और हमारा बहुत ही अच्छा काढ़ा बनकर तैयार होगा। सर्दी खांसी के लिए ये रामबाण है। तो ये हमारा काढ़ा पक के आधा रह गया है और अभी हम इसको बंद करेंगे। अभी हम गैस को ऑफ करके इसको छान लेंगे। अभी हम एक बाउल लेंगे, उसके ऊपर छन्नी रखेंगे और इसमें से काढ़े को छान लेंगे। तो ये हमने स्ट्रेन कर लिया है काढ़े को और ये हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। बहुत ही अच्छा और बहुत ही फायदेमंद और बहुत ही इफेक्टिव हमारा काढ़ा बनकर तैयार हुआ है। एकदम से मैजिकल काढ़ा है ये और ठंडा होने पर हम इसको किसी बॉटल में स्टोर करेंगे। तो ये काढ़ा आप जरूर सर्दी खांसी और जुकाम से बचने के लिए बनाइए और दवाइयों से छुटकारा पाइए। बहुत ही अच्छा और बहुत ही असरदार हमारा काढ़ा है। एकदम से मैजिकल इसके इफेक्ट है। घर पर मैंने बहुत यूज किया हुआ है तो इसीलिए आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो इसको 1 से 2 बार पीने से ही आपको जुकाम खांसी में बहुत ही राहत मिलेगी और जितनी भी कफ जमी है वो सब निकल जाएगी। और इसको बच्चे 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम को ले सकते हैं और अगर बड़े हों तो 2 चम्मच आप सुबह दोपहर शाम को लें तो इससे बहुत फायदा होगा। और लेकिन लेने के बाद आपको आधे घंटे तक ना पानी पीना है ना कुछ खाना है तो ही इसका असर होगा। तो आप इसे जरूर बनाइए और अपने एक्सपीरियंस जरूर मेरे साथ शेयर कीजिए।